हेलो एवरीवन, वेलकम टू लो माइंड्स। माय नेम इज़ मुस्कान एंड टुडे आई एम डिस्कसिंग कंसेप्ट ऑफ प्रॉपर्टी एंड इट्स काइंड्स। सो फर्स्ट ऑफ ऑल लेट अस डू इट्स इंट्रोडक्शन। द वर्ड प्रॉपर्टी डिराइव्ड फ्रॉम द लैटिन वर्ड प्रोप्रिएटरी मीन्स द थिंग ओन्ड। सो प्रॉपर्टी का मतलब होता है कि जो चीज़ हम ओन कर रहे हैं, जिसके ऊपर हमारा राइट है। राइट मे बी इन द सेंस ऑफ ओनरशिप और इन द सेंस ऑफ पोजेशन, दैट इज वी कैन हैव राइट टू यूज दैट प्रॉपर्टी और टू पोजेस दैट प्रॉपर्टी, एंड वी कैन ऑल्सो हैव राइट टू ओनरशिप ऑफ दैट प्रॉपर्टी। तो बोथ ऑफ दीज आर इंक्लूडेड इन द टर्म्स ऑफ प्रॉपर्टी। नाउ दिस प्रॉपर्टी इज प्लेइंग इंपॉर्टेंट रोल इन ह्यूमन लाइफ बिकॉज द कन बिकॉज इट इज वर्चुअली इम्पॉसिबल टू लिव विदाउट द यूज ऑफ मटेरियल ऑब्जेक्ट विच कंस्टिट्यूट द सब्जेक्ट मैटर ऑफ प्रॉपर्टी। सो ऑल एनिमेट इनएनिमेट थिंग्स ऑल ऑफ दीज आर बिलोंगिंग इन द कंसेप्ट ऑफ प्रॉपर्टी। इट इंक्लूड्स ऑल लीगल राइट्स, प्रोप्रिएटरी राइट्स एंड कॉर्पोरल राइट्स। इट कैन बी कंक्लूडेड फ्रॉम द फैक्ट्स ऑफ एंशियंट थिंकर्स like John Austin have said that life, liberty and property are the basic natural rights of a human being. That is, they will be given to human being irrespective of the fact whether the sovereign is giving another right or not. So property is considered in the basic right of human being. Also in the sayings of Hobbes, he stated that state came into existence for securing life and property, as Hobbes stated earlier that man was in very brutal state at the state of nature. So they came into agreement, or you can say contract, for securing his life and also for securing property. So property is an integral part of a human being. Also, you can see in IPC, Indian Penal Code, that rights are given for both, for property and for body. Like two kinds of offenses are given there, offense against body and offense against property. So, in human life, property plays equal role as a life of human being plays. Now, come to the definitions. According to Section 2, Clause 11 of Sales of Goods Act, property means the general property in goods and not merely special property. And according to Section 2C of Benami Transactions Act 1988, property means property of any kind, whether movable, immovable, tangible or intangible, and includes any right or interest in such properties. Now, these kinds of property, as we discussed here, movable, immovable, we will be studying in detail in further slides. Now, there are different theories of property related to property, or you can say the origin of property. There are seven theories which are given for origin of property or theories of property. First is historical theory. According to historical theory, these theories observed that property was not an individual concept, but it was a group concept. That is, property was owned by group in general and not by individual. But when the group disintegrated in the family, so the property divided into family, and finally the concept of individual property evolved. So this was the historical theory, that is how the concept of property evolved gradually. Now next come to labor theory. Labor theory is also known as positive theory of person who produce it or bring it into existence. That is, it want to say that property is a thing which is produced by a person or who bring it into existence. It depends on the concept of labor. That is, labor produces property, but in modern time the significance of this theory is not more, because
There are many ways in today's time when property can be acquired without labor. Example, property obtained by inheritance or under will. Next is metaphysical theory. Under metaphysical theory is propounded by Hegel and Kant. And in this theory, it is said that property is the object on which a person has liberty to direct his will. कि प्रॉपर्टी एक ऐसा ऑब्जेक्ट है जिसमें एक पर्सन की लिबर्टी होती है कि वो अपनी विल को डायरेक्ट कर सके. और इसमें बताया गया था कि अगर कोई पर्सन है जो वो किसी की प्रॉपर्टी को इंजरी पहुंचा रहा है, तो जिसकी जो प्रॉपर्टी है वो अपनी प्रॉपर्टी को बचाने के लिए दूसरे पर्सन को हार्म भी पहुंचा सकता है. तो इट जस्टिफाई एग्जिस्टेंस इट्स एग्जिस्टेंस एंड नीड फॉर प्रोटेक्शन. आगे हम पढ़ते हैं नेचुरल लॉ थ्योरी. इसमें बताया गया था कि जो प्रॉपर्टी है, द प्रॉपर्टी वाज फर्स्ट एक्वायर्ड बाय ऑक्यूपेशन ऑफ ओनरलेस ऑब्जेक्ट एज अ रिजल्ट ऑफ इंडिविजुअल लेबर. कि इंडिविजुअल किसी भी एक पर्सन ने अपने लेबर के अकॉर्डिंग उसने वो ओन की थी, बल्कि उसके ऊपर उसका ओनर नहीं था, ओनरलेस ऑब्जेक्ट था, एक्वायर्ड की गई थी ऑक्यूपेशन की वजह से. लेकिन बाद में इंडिविजुअल्स का इंटरेस्ट जागा और उनके बीच में एग्रीमेंट हुआ, तो प्रॉपर्टी जो थी वो शिफ्ट हो गई इंडिविजुअल ओनरशिप की तरफ. दैट इज प्राइवेट ओनरशिप केम इनटू एग्जिस्टेंस. नेक्स्ट इज साइकोलॉजिकल थ्योरी. अकॉर्डिंग टू साइकोलॉजिकल थ्योरी प्रॉपर्टी इट इज द डिजायर टू ओन थिंग्स एंड कीप देम इन पोजेशन एंड कंट्रोल. According, we can see that psychological, as it is related to our intellectual, so it is a conception of mind. It is neither more than exception, expectation to derive certain advantages from the object according to one's capacity. और जो ये है, ये advantages derive कर सकता है कि अपने एक्सपेक्टेशंस के अकॉर्डिंग, जिसके अंदर जितनी कैपेसिटी होती है वो उसके अकॉर्डिंग उसके एडवांटेजेस ले सकता है. तो बेसिकली इसमें बताया गया है कि ये एक कंसेप्शन है माइंड का. इसमें ह्यूमन की डिजायर होती है कि वो थिंग्स को ओन करे और उनको अपने पोजीशन और कंट्रोल में रखे. साइकोलॉजिकल थिंकिंग है ये. उसके बाद में हम देखते हैं फंक्शनल थ्योरी. अकॉर्डिंग टू फंक्शनल थ्योरी property is considered as a social interest for promoting general security and protection of individual interest in personality, domestic relation and in subsistence. So functional theory में बताया गया है कि जो ये property का concept है, ये social interest को promote करने के लिए बनाया गया है कि general security बढ़े, individual का interest बड़े पर्सनालिटी में और डोमेस्टिक रिलेशंस बड़े. तो इस वजह से इसका जो सिग्निफिकेंस है फंक्शनल है. तो दैट इज व्हाई इट इज नोन एज फंक्शनल थ्योरी. लास्ट इज क्रिएशन. इट इज अ क्रिएशन ऑफ स्टेट. नाउ एज वेरियस थिंकर्स हैव स्टेटेड दैट लॉ एंड स्टेट केम इनटू एग्जिस्टेंट एट सिमिलर टाइम. So they observe that they are bound together and state came into existence for the protection of property, life and property of person. That is why it is stated that it is a theory that property is the creation of state. Now next we talk about kinds of property. So property is first divided into two things. Corporal and incorporeal. Again, corporal is divided into two parts, immovable and movable property, and incorporeal in jura in re alina, jura in re prosperis. So, आगे हम पढ़ते हैं सबसे पहले corporal property के बारे में. Corporal property होती है जो कि related होते हैं material से. It is tangible and visible. Tangible means that it can be touched or felt. Example, furniture, jewelry, etc. So, इसको आगे further two parts में divide किया गया है, movable and immovable property and real and personal property. So, first of all, we talk about movable property. Movable
जैसा कि हम इसके नाम से ही देख सकते हैं कि मूवेबल का मतलब जो मूव की जा सकती है। सो इसमें सेक्शन 22 ऑफ आईपीसी में भी बताया गया है कि मूवेबल प्रॉपर्टी वो प्रॉपर्टी होती है जो कि अर्थ से परमानेंटली अटैच्ड ना हो, जो कि मूव की जा सकती है। लाइक ट्री, ट्री इज ए इमूवेबल प्रॉपर्टी अकॉर्डिंग टू आईपीसी। ट्री इज ए इमूवेबल प्रॉपर्टी बट एज सुन एज वी सेपरेट इट फ्रॉम अर्थ देन इट बिकम्स मूवेबल प्रॉपर्टी। अकॉर्डिंग टू ट्रांसफर ऑफ प्रॉपर्टी एक्ट, इसमें बताया गया था कि ग्रास, ट्रीज जो ये हैं ये मूवेबल प्रॉपर्टी में नहीं आते, जबकि आईपीसी में बताया गया था कि ये मूवेबल प्रॉपर्टीज में आ जाते हैं अगर ये एज सुन एज दे आर सेपरेटेड फ्रॉम अर्थ। सो दिस कैन बी इंटरप्रेटेड अकॉर्डिंग टू द सिचुएशन और अकॉर्डिंग टू द एक्ट विच थ्रू विच इट इज रेगुलेटेड। नेक्स्ट हम पढ़ते हैं इमूवेबल प्रॉपर्टी क्या होती है। सो इमूवेबल प्रॉपर्टी वो प्रॉपर्टी होती है जो मूव नहीं की जा सकती, और ये डिफाइन है सेक्शन 26 ऑफ इंडियन रजिस्ट्रेशन एक्ट। इसमें बताया गया था कि जो ऑल थिंग्स विच आर फास्टेंड टू अर्थ एक्सेप्ट ग्रास, टिम्बर एक्सेट्रा आर विल कम इन द डेफिनेशन ऑफ इमूवेबल प्रॉपर्टी। सो अगेन कॉर्पोरल प्रॉपर्टी वर डिवाइडेड इन टू मूवेबल एंड इमूवेबल प्रॉपर्टी, एंड सेकेंड पार्ट वॉज रियल एंड पर्सनल प्रॉपर्टी। रियल प्रॉपर्टी को बताया गया है कि जो वो प्रॉपर्टी होता है कि जिसके ऊपर राइट होता है और लैंड रिकॉग्नाइज बाय लॉ, एंड पर्सनल प्रॉपर्टी इज ऑल अदर प्रोप्राइटरी राइट्स वेदर राइट इन रैम और राइट इन पर्सनल। राइट इन रैम का मतलब होता है कि राइट अगेंस्ट होल वर्ल्ड, एंड राइट इन पर्सोनम का मतलब होता है कि राइट अगेंस्ट एन सिंगल इंडिविजुअल। नाउ कम टू इनकॉर्पोरल प्रॉपर्टी। इनकॉर्पोरल प्रॉपर्टी इज रिलेटेड टू इमेटीरियल थिंग्स। नाउ देर इज अ लिटिल डिफरेंस बिटवीन मैटीरियल एंड इमेटीरियल थिंग्स ऑल्सो। मैटीरियल थिंग्स मीन्स दोज थिंग्स विच आर फिजिकल ऑब्जेक्ट, और इमेटीरियल थिंग्स आर विच आर नॉट फिजिकली प्रेजेंट बट इट इज अ सब्जेक्ट मैटर ऑफ राइट। सो इनकॉर्पोरल प्रॉपर्टी इज इंटेंजिबल इन नेचर। इंटेंजिबल मीन्स विच कैंट बी सीन, विच कैंट बी टस्ट बाय अस, और इट इज नॉट विजिबल, एंड इट इज रिलेटेड टू इमेटीरियल थिंग्स। एग्जाम्पल ऑफ दिस आर राइट ऑफ कॉपी राइट, पेटेंट राइट एंड ट्रेडमार्क राइट एक्सेट्रा। सो इनकॉर्पोरेट प्रॉपर्टी इज ऑल्सो डिवाइडेड इन टू टू पार्ट्स, जुरा इन री एलिना एंड जुरा इन री प्रोप्रिया। फर्स्ट ऑफ ऑल वी टॉक अबाउट जुरा इन री एलिना। जुरा इन री एलिना, और वी कैन से इट एज इनकम्ब्रांसेस। इनकम्ब्रांसेस मीन्स दैट राइट ऑफ स्पेसिफिक और पार्टिकुलर यूजर डिस्टिंग्विश्ड फ्रॉम ओनरशिप विच इज जनरल राइट। अब किसी भी प्रॉपर्टी के ऊपर ओनरशिप का तो एक जनरल राइट होता है, लेकिन इनकम्ब्रांसेस का मतलब होता है कि इस ओनरशिप के अलावा कोई स्पेसिफिक और पार्टिकुलर राइट होते हैं यूजर के, उनको बोलते हैं हम इनकम्ब्रांसेस और राइट इन री एलिना। सो इसको मेनली कैटेगराइज किया गया है चार पार्ट्स में, लीज, सर्विट्यूड, सिक्योरिटी। सिक्योरिटी के आगे दो पार्ट में डिवाइड किया गया है, मोर्टगेज और लीन में, और उसके बाद में ट्रस्ट। सो सबसे पहले हम देखते हैं लीज का क्या मतलब होता है। लीज इज वन, लीज का मतलब होता है कि एक पर्सन ने अपनी प्रॉपर्टी को किसी उस ओनरशिप उसकी होती लेकिन पोजेशन किसी दूसरे को देती। दैट इज ओनरशिप इज हैविंग विद वन पर्सन एंड पोजेशन इज विद अनदर पर्सन। सो इट इज ट्रांसफर ऑफ राइट टू पोजेशन एंड यूज ऑफ प्रॉपर्टी बाय एन ओनर। सो वी कैन से दैट लीज इज राइटफुल सेपरेशन ऑफ ओनरशिप फ्रॉम पोजेशन। इसका एक हम एग्जाम्पल लेते हैं कि अगर मैं मान लो कि मैं मेरा हाउस है और मैंने उसको किराए पे दे दिया, तो इसका मतलब माना जाएगा कि राइट ऑफ ओनरशिप मेरा है लेकिन मैंने उसको किराए पे दे दिया, तो राइट ऑफ पोजेशन इज विद अनदर पर्सन। वी कैन से इट एज इट इज ऑन लीज। नेक्स्ट इज सर्विट्यूड। सर्विट्यूड इज द राइट टू लिमिटेड यूज ऑफ द प्लेस ऑफ लैंड विदाउट द पोजेशन ऑफ इट। अब लीज में हमने बताया था कि ओनरशिप रहेगी सिर्फ उसके पास और उसका पोजेशन दूसरे पर्सन के पास आ जाएगा, लेकिन सर्विट्यूड में पोजेशन भी उसी के पास रहेगा बट जो राइट टू यूज है वो भी कुछ कंडीशंस पे राइट टू यूज उसको दूसरे पर्सन को दे दिए जाते हैं, और
ये सर्विट्यूड्स भी दो काइंड्स के होते हैं, प्राइवेट और पब्लिक. प्राइवेट सर्विट्यूड में होता है कि कोई स्पेसिफिक राइट्स कोई पार्टिकुलर पर्सन को दिए गए हैं यूज करने के लिए, तो वो प्राइवेट सर्विट्यूड हो गया, जैसे कि राइट टू वे हो गया. सेकेंड इज पब्लिक सर्विट्यूड. पर पब्लिक सर्विट्यूड का मतलब होता है कि जो पब्लिक एट लार्ज को दिया गया है कोई राइट यूज करने का. इसमें हम देख सकते हैं कि कोई विलेज के कोई ऐसी जगह है जो पब्लिक के लिए यूज में है, लेकिन लोगों को उसका पोजेशन नहीं मिलेगा, लेकिन उनको राइट होगा कि वो उसको यूज कर सकते हैं. सो दिस इज द मीनिंग ऑफ वर्ड सर्विट्यूड. नेक्स्ट इज सिक्योरिटी. सिक्योरिटी मीन्स दैट इट इज एन इनकम्ब्रेंस वेस्टेड इन ए क्रेडिटर ओवर द प्रॉपर्टी ऑफ इज डेप्टर फॉर द पर्पज ऑफ सिक्योरिंग द रिकवरी ऑफ डेप्ट. अब मान लो किसी ने किसी से पैसे उधार ले लिए, तो उसके बदले में वो उसके पास कुछ सामान दे देता है एज ए सिक्योरिटी, दैट इफ वैन ही विल रिटर्न द थिंग और द मनी टू द क्रेडिटर, सो द थिंग विच इज गिवन टू हिम एज सिक्योरिटी इट विल बी रिटर्न टू डेप्टर अगेन. सो अभी सिक्योरिटीज को भी टू पार्ट्स में डिवाइड किया गया, मॉर्टगेज और लीन. जो मॉर्टगेज होता है वो बेसिकली इमूवेबल प्रॉपर्टी के रिलेशन में बोला जाता है, और इसमें इमूवेबल प्रॉपर्टी जो है वो सिक्योर की जाती है, इज सिक्योर टू अनदर फॉर कंसिड्रेशन. कंसिड्रेशन के रूप में इसको सिक्योर किया जाता है कि भाई जैसे जमीन गिरवी रख दी तो उसको हम मॉर्टगेज कह देते हैं. सेकेंड इज प्लेज. प्लेज इज रिलेटेड विद मूवेबल प्रॉपर्टी. मूवेबल प्रॉपर्टी में अगर मान लो जब तक किसी पर्सन का राइट रहता है, जब तक अगली उसकी जो कंडीशंस हैं वो फुलफिल ना हो जाती, जैसे कि मान लो किसी को कोई गुड्स मिली है, तो कोई मूवेबल गुड्स मिली है तो वो उन गुड्स को अपने पास तब तक रखेगा, या तो वो उसके ओनर को नहीं ढूंढ लेता, या फिर अगर उसने ओनर को ढूंढ लिया तो उसको रीजनेबल एक्सपेंसेस ना दिए गए हों ओनर के द्वारा, तो तब तक वो उन चीजों को अपने पास रख सकता है. तो ये हो गया एक प्लेज टू रिटेन प्रॉपर्टी. इसका मतलब होता है टू रिटेन प्रॉपर्टी. आगे हम देखते हैं राइट इन रिप्रोप्रिया. राइट इन रिप्रोप्रिया ये है नॉन मेटेरियल थिंग्स के ऊपर बेसिकली लगता है, और इस ये आता है इंटेलेक्ट से, इट कम्स आउट ऑफ इंटेलेक्ट. सो दिस इज अगेन डिवाइडेड इन थ्री पार्ट्स, और यू कैन से इमेटीरियल फॉर्म ऑफ प्रॉपर्टी आर गिवन इन दीज थ्री पार्ट्स. फर्स्ट इज पेटेंट. ये पेटेंट जो है ये राइट मिलता है उस इंसान को जो कोई न्यू इन्वेंशन करता है. इट इज ए राइट गिवन टू अ पर्सन हु इन्वेंट समथिंग और न्यू इंस्ट्रूमेंट न्यू प्रोसेस. दैट इज इफ अ पर्सन इज यूजिंग हिज स्पेसिफिक स्किल और लेबर एंड इन्वेंट अ न्यू थिंग, देन ही विल हैव एक्सक्लूसिव राइट ऑफ पेटेंट इन इट. सेकेंड इज कॉपी राइट. कॉपी राइट इज द लिटरली एक्सप्रेशन और द फैक्ट और थॉट. दैट इज ये अवेलेबल होता है राइटर्स को, पेंटर्स को, फोटोग्राफर्स को, कि उन्होंने अपना कुछ क्रिएटिव माइंड लगा के और अपने वर्क को यूटिलाइज करके, एक ऐसे स्किल्स को यूटिलाइज करके ऐसा काम किया है जो कि औरों से डिफरेंट है और जो उसे मेन बनाता है, तो इसलिए वो कॉपीराइट हो जाता है उसका. एंड लास्ट इज कॉमर्शियल गुडविल और ट्रेडमार्क. ये भी एक इमेटेरियल प्रॉपर्टी का कॉन्सेप्ट है, और इसमें कॉमर्शियल गुडविल, ट्रेडमार्क, ट्रेड नेम्स जो ये है, ये एक वैल्यूएबल राइट है जो एक्वायर्ड किए गए हैं ओनर के द्वारा बाय हिज लेबर एंड स्किल. तो ट्रेडमार्क हम देख सकते हैं कि किसी कंपनी का कोई लोगो होता है, कोई गुडविल होती है. जैसे मान लो गुडविल का मतलब होती है कि उसने जो अपना अभी तक अच्छाई कमाई है, जैसे कि टाटा हो गया एंड अलग अलग कंपनीज हो गई, एडिडास हो गई जैसे, तो इनका एक ट्रेडमार्क होता है, और अगर उस
ट्रेडमार्क को कुछ, जैसे नाइकी का टिक का निशान होता है तो वो एक ट्रेडमार्क हो गया, अगर उसको कोई यूज करेगा तो उस पे वो ये राइट अपना अप्लाई कर सकता है। सो यही था आज का हमारा प्रॉपर्टी का कंसेप्ट। थैंक यू गाइस फॉर वॉचिंग दिस वीडियो, प्लीज लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब टू लो माइंड्स। थैंक यू।